फेलगम जो ऑब्स्ट्रक्शन एयर ऑब्स्ट्रक्शन कर रहा है हमारा लंग्स में, उसको बाहर की करने की कोशिश को, प्रक्रिया को हम कहते हैं कफ। ठीक है, अब इसके मैनेजमेंट के बारे में जानें। तो मैनेजमेंट ऑफ अस्थमा है ना, जो हमने लिखा है कि मैनेजमेंट ऑफ अस्थमा, मैनेजमेंट अस्थमा का जो मैनेजमेंट किया जाता है वो होता है, ये है कि अगर आपको क्या करना है कि वियर द मास्क। ठीक है, मास्क आपको पहनना है। कीप अवॉइड फ्रॉम पॉल्यूटेड एरिया। ठीक है, पॉल्यूटेड एरिया से बचना है, मास्क पहनना है। ठीक है, और कीप अवे फ्रॉम एलर्जेंट एरिया। ठीक है, एलर्जिक एरिया से दूर रहना है। ठीक है, तो ये हमारा मैनेजमेंट होता है। और मैनेजमेंट में यह होता है कि अगर आपको हल्का सा खांसी हो रहा है तो आप तुलसी का पत्ता, ठीक है, तुलसी लीफ खाएं। ठीक है, तो वो आपका धीरे धीरे ठीक हो जाता है। अगर नहीं ठीक होता है देन वी नीड टू ट्रीटमेंट। ठीक है, ये अगर नहीं होता है तब अब जरूरत पड़ती है ट्रीटमेंट का। ठीक है, ट्रीटमेंट। ठीक है, तो ट्रीटमेंट में हम जानते हैं कि ट्रीटमेंट में हमें जरूरत पड़ती है क्या चीज की? ड्रग। ठीक है, जैसे ब्रोंको डायलेटर। ठीक है, एलर्जीज। ठीक है, पेंसेड, कभी कभी स्टेरॉइड। ठीक है, ये दवाएं जरूरत पड़ती है। ठीक है, ये मेन ट्रीटमेंट है। ठीक है, दवा की। लेकिन आपको जो समझना है वो हम दिखा देते हैं। एक सिरप है हमारे पास, देख रहे हैं आप, जिसका नाम है कफलेक्स एक्सेल। ठीक है, तो ये कफलेक्स एक्सेल जिसमें खांसी होती है, ठीक है, और आपको खांसी होकर के बलगम आता है, उसमें इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। ठीक है, और कफलेक्स अगर इसी में आता है DX, तो इसको जो होता है सूखी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में आए और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए हैव अ नाइस डे। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए